पैरट किंगडम चैनल को और साथ लगे बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो मटकी और बॉक्स पे है कि बज्जी तो टंगड़ी कौन सी चीज़ बेहतर है, मटकी या बॉक्स। लेकिन अपने टॉपिक की तरफ जाने से कबल आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो जल्दी हम टॉपिक की तरफ। तो जो मटकी होती है वो भाई गोल होती है, तो जिसकी वजह से अंडे एक ही तरफ रहते हैं, एक ही दरमियान में रहते हैं और तोती उनके ऊपर आराम से बैठ जाती है। लेकिन इसके बरक्स जो बॉक्स होता है, बॉक्स सीधा होता है, बिल्कुल प्लेन होता है, तो अंडे इधर उधर हो जाते हैं जिसकी वजह से तोती उनके ऊपर बैठ नहीं सकती। और जो है जब अंडे दरमियान में होते हैं, अंडे तोती सब में के ऊपर बैठ जाती है तो ज़्यादा चांस होते हैं अंडे फर्टाइल होने के। लेकिन बॉक्स जो है प्लेन होने की वजह से अंडे इधर उधर हो जाते हैं और अंडे कम फर्टाइल होते हैं। ठीक है, तो इस हिसाब से जो है वो मटकी जो है वो बेहतर है। लेकिन जो सर्दी के लिहाज से यानी कि मौसम के लिहाज से है, तो जब गर्मी होती है तब जो है मटकी वो ठंडी हो जाती है, तो उसमें सही रहती है, क्योंकि वो सबको पता है, क्योंकि वो मिट्टी की बनी होती है और मिट्टी ठंडी हो जाती है। लेकिन इसके बरक्स जो बॉक्स होता है, बॉक्स वो जो है सर्दियों में गर्म रहता है, क्योंकि वो लकड़ी का होता है, तो वो तोती उसमें सही रह नहीं सकती, गर्मी हो जाती है। लेकिन सर्दी में जो है मटकी सर्दी में भी ठंडी हो जाती है और ज़्यादा ठंडी हो जाती है, तो तोती उसमें मार भी सकती है। लेकिन जब सर्दी हो तब बॉक्स जो है वो सही रहता है, क्योंकि वो गर्म रहता है। ऐसी अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।